खबर शामिल करते हैं कराची से। थाना साइट सुपर हाईवे की बड़ी कार्रवाई। मंशियात फरोश मुलजिम को गिरफ्तार करके मुलजिम के कब्जे से बड़ी मिकदार में चर्स और सरकाशुदा मोटरसाइकिल बरामद है। थाना साइट सुपर हाईवे पुलिस का सर्विस रोड जमाली पुल पर कार्रवाई करते हुए मुलजिम बनाम गुलाम नबी वल्द गुलाम को गिरफ्तार करके मुलजिम के कब्जे से बड़ी मिकदार में चर्स बरामद हुई है। जबकि मुलजिम की ज़ेर इस्तेमाली मोटरसाइकिल मालूमात लेने पर मालूम हुआ कि मोटरसाइकिल थाना जमान टाउन से सरकाशुदा है। मुलजिम से मजीद तफ्तीश जारी। मीज़ान न्यूज़ से मलिक सिकंदर की